पापा बोले? पापा समुद्र में नाम है मेरा मोहम्मद अनवर। मैं समुद्र ऊँट घोड़ा चला चला के बच्चा हो गया, बड़ा हो गया, बुढ़ा हो गया। अच्छा। चल चल के थक गया, अभी क्या करे। लोग कोई 100 देते है, कोई 80 देते है, कोई 200 देते है, कोई 50 देते है। गरीब होते है, कोई अमीर होते 100-200 दे के जाते हैं। अच्छा साहिल समंदर? हाँ आए घूमने चाहिए, समुद्र सैल करने चाहिए। कराची में? कराची में। पंजाब से आते हैं, पेशावर से आते हैं, घूमने आते हैं।